हाय, मैं हूं डॉक्टर साकिब अल हसन। आज हमारे साथ पेशेंट हैं जो कि मुरादाबाद के ही हैं। इनको पिछले 2 सालों से L4 L5 स्लिप डिस्क थी। अब हमने इनका ट्रीटमेंट किया है और जानते हैं इनसे क्या परेशानी थी और अब ये कैसे हैं। मेरा नाम शाकिर ख़ान है, मैं मुरादाबाद का रहने वाला हूँ। मुझे L4 L5 स्लिप डिस्क थी और मुझे लेग साइड में बहुत टांग में पेन रहता था, राइट साइड में भी था, कम था। ये परेशानी मुझे तकरीबन 2 साल से थी और मैंने यहाँ आकर देखा और यहाँ इनका ट्रीटमेंट किया है। मुझे अभी 20 डेज़ हुए हैं, 6 या 7 मेरी सिटिंग हुई हैं, उसमें मैं काफ़ी बेटर महसूस कर रहा हूँ। मेरा पेन पहली ही सिटिंग में ख़त्म हो गया था और अब जो है काफ़ी अच्छा महसूस कर रहा हूँ मैं, और मुझे उम्मीद है कि अब मैं ठीक हो जाऊँगा। पहले मैं दिल्ली, मेरठ सभी जगह दिखा के निराश हो चुका था, लेकिन यहाँ आकर मुझे एक सुकून मिला है कि हाँ, मैं ठीक हो जाऊँगा। ठीक है। अच्छा, स्टार्टिंग में जो आप बता रहे हो 2 साल पहले क्या क्या परेशानी आपको सो होती थी उस टाइम? मेरे को लेग साइड में बहुत पेन रहता था, मैं चलने से भी मुझे प्रॉब्लम होती थी, तो मैं ज़्यादातर बैठकर ही अपना टाइम पास करता था। मैं ऑफिस में जाता था तब भी मैं बैठा रहता था, लेकिन अब मुझे चलने फिरने में कोई दिक्कत नहीं है। मैं काफ़ी चलता हूँ, मुझे कोई इस तरीके की प्रॉब्लम नहीं होती है। अभी आप ओके हैं? जी, अभी मैं बिल्कुल ठीक हूँ। ठीक है। अच्छा, इस तरह के जो पेशेंट हैं जो लॉन्ग टाइम से मेडिसिन खा रहे हैं या उनको सर्जरी के लिए बोला गया, उनके लिए क्या मैसेज देना चाहोगे? नहीं, सर्जरी के लिए मैं बिल्कुल मना करूँगा। सर्जरी के लिए तो बिल्कुल भी ना जाएं। जिस तरीके से भी हो अपना मेडिसिन वगैरह से भी ट्रीटमेंट ना कराएं। कोशिश करें इनके पास अगर पहुँच सकें और पहुँचकर अपना ट्रीटमेंट कराएं। बाकी हमारी टीम के बारे में कुछ बोलना चाहोगे? आपकी टीम के एफर्ट्स बहुत अच्छे हैं और काफ़ी अच्छे तरीके से ट्रीट किया जाता है, और मैं सभी से गुजारिश ये करूँगा जिनको इस तरीके की परेशानी है वो एक बार ज़रूर इनसे कांटेक्ट करें।